हो कहाँ से लोगे यार? जी चल रहा होगा सर। एक इसका इंजेक्टर लेके आओ जरा जाएगा काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। आ रहा है सर, प्रेशर से आ रहा है, हाई प्रेशर। लगाओ उसमें इंजेक्टर। चलिए तुम्हारा कोकोनट उठा दे। सीट लगाया सर। देखा भी इसने कैसे ऑन किया। स्प्रे किया सर। ये इंजेक्टर कैसे काम करता है, पंप कैसे काम कर रहा है, सब दिखा दिया आपको जय हैं। अब जैसे अपन इसको चेक कर लिया, दूसरा भी चेक कर सकते हैं अपन। लाओ उसका दूसरा और उठा के। लगा दे। कौन सी में है? उस वाले में है? यस सर। खराब नहीं है, भरने में टाइम लगेगा उसको। इसका तो पाइप भरा हुआ था, उसका पाइप में है नहीं आने में एक्सट्रैक्शन भी तो इसमें करना नहीं आया ना? अभी आया सब। अभी आया नहीं। दूध का दोस्त है। 3 साल दूध का के बीच में यार होगी ना। हाँ इंजेक्टर नहीं खोल दिया था किसी ने? उसमें आ रहा है। डीजल तो नहीं खत्म हो गया। डीजल